हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 10 एनिमल्स नेम। पहला है बच्चों लायन। लायन में क्या होता है बच्चों? शेर। दूसरा है बच्चों एलिफेंट। एलिफेंट में क्या होता है बच्चों? हाथी। तीसरा है बच्चों फॉक्स। फॉक्स में क्या होता है बच्चों? लोमड़ी। चौथा है बच्चों कैमल। कैमल में क्या होता है बच्चों? ऊंट। पांचवा है बच्चों कंगारू। कंगारू में क्या होता है बच्चों? कंगारू। छठवां क्या है बच्चों? जिराफ। जिराफ में क्या होता है बच्चों? जिराफ। सातवां क्या है बच्चों? डंकी। डंकी में क्या होता है बच्चों? गधा। आठवां क्या है बच्चों? बियर। बियर में क्या होता है बच्चों? भालू। आठवां क्या है बच्चों? टाइगर। टाइगर में क्या होता है बच्चों? चीता। लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो बच्चों, ऐसे ही एनिमल्स और जानवरों के नाम देखने के लिए। थैंक यू बच्चों। हेलो बच्चों, आज हम पढ़ते हैं 10 फलों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। आओ बच्चों, देखते हैं ये 10 फल कौन कौन से हैं। ये देखो बच्चों, मैंगो। मैंगो में क्या होता है बच्चों? आम। ये देखो बच्चों, बनाना। बनाना में क्या होता है बच्चों? केला। ये देखो बच्चों, ग्रेप्स। ग्रेप्स में क्या होता है बच्चों? अंगूर। ये देखो बच्चों, पपाया। पपाया में क्या होता है बच्चों? पपीता। ये देखो बच्चों, एप्पल। एप्पल में क्या होता है बच्चों? सेब। ये देखो बच्चों, पाइनएप्पल। पाइनएप्पल में क्या होता है बच्चों? पाइनएप्पल। ये देखो बच्चों, वाटरमेलन। वाटरमेलन। वाटरमेलन में तरबूज। ये देखो बच्चों, लीची। लीची में लीची। ये देखो बच्चों, स्ट्रॉबेरी। स्ट्रॉबेरी में होता है स्ट्रॉबेरी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ऐसी बहुत सारी वीडियो आगे आने वाली इस चैनल पे। थैंक यू बच्चों। हेलो बच्चों, आज हम जानते हैं बॉडी पार्ट नेम। तो बोलो बच्चों, ये क्या है? हेड। हेड में क्या होता है बच्चों? सिर। जो हमारे सर पे होता है उसको सिर बोलते हैं। ये क्या है बच्चों? ईयर। ईयर में क्या होता है बच्चों? कान। जो हमारे साइड में होता है जिसे हम सुनते हैं। ये क्या है बच्चों? नोज। नोज में क्या होता है बच्चों? नाक, जिससे हम सांस लेते हैं।
ये क्या है बच्चों? ई आई। आई मीन्स होता है बच्चों आँख। ये क्या है बच्चों? फिंगर। फिंगर मीन्स क्या होता है बच्चों? उंगली। ये क्या है बच्चों? हैंड। हैंड मीन्स क्या होता है बच्चों? हाथ। ये क्या है बच्चों? फुट। फुट मीन्स क्या होता है बच्चों? पैर का पंजा। ये क्या है बच्चों? हेयर। हेयर मीन्स क्या होता है बच्चों? बाल। ये क्या है बच्चों? टीथ। टीथ मीन्स क्या होता है बच्चों? दांत जिससे हम खाते हैं। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू बच्चों।